ओम नमः नवरात्रि के छठे दिन माता कात्यायनी का आशीर्वाद चमत्कार और दिव्य कृपा प्राप्त करने के लिए चमत्कारिक मंत्र शक्ति पाठ ओम कात्यायनी देवी सिद्ध नमः ओम कात्यायनी देवी सिद्धवरदायनी नमः ॐ कात्यायनि देवी सिद्धवरदायनि नमो नमः सिद्ध नमो नमः सिद्ध नमो नमः सिद्ध नमः ॐ कात्यायनी वरदायनि रक्षामही वरदायनि दीवामही वरदायनि प्रगमही वरदायनि कात्यायनी वन्दं त्रिदं वन्दं त्रिदं वन्दं त्रिदं नमो नमः वामं त्रिदं वामं त्रिदं वरदायनि कात्यायनि नमो नमः नमो नमः ॐ नमः माता कात्यायनि काशीर्वात् आप पर और आपके परिवार पर बना रहे ऐसा मेरा आशीर्वाद है ओम नमः ओम नमः ओम नमः